वेलकम टू अनदर ब्लॉग। मैं गई थी गुवाहाटी और ये है एक्कोलैंड, जो कि मैं सुबह सुबह ही पहुंच गई थी एक्कोलैंड पर। आप सब देख सकते हैं ये है एक्कोलैंड गुवाहाटी का। इसके अंदर जाने के लिए टिकट लेना पड़ता है, बिना टिकट के इसके अंदर अलाउ नहीं करता। अभी टिकट लेने के बाद मैं आ गई हूँ एक्कोलैंड के अंदर और अभी आकर ही मैं घोड़े पर चढ़ गई, मैं और मम्मी। ये देखिए मम्मी कैसे हिल रही है। और मैं अभी आ गई हूँ इस मंदिर की अमूल्य का ऊपर, जो कि गोल गोल घूमता है। देखिएगा इस तरह से गोल गोल घूम रही है। ये देखिए ये क्या है, ये है मीटर। इसके अंदर जिसमें से आप गायब हो जाओगे। मीटर के अंदर और एक मीटर है यहाँ पर। यहाँ बहुत सारा मीटर है इसका, एक का अंदर और एक मीटर। आ गई हूँ इसके बाहर, तो मैं अभी जाऊंगी झूले पर और आप लोग वीडियो देखते रहिए। अभी भी बहुत कुछ दिखाना बाकी है। आप सब देख सकते हैं ये जो झूला है देखने में ही नॉर्मल है, ये बहुत ही खतरनाक तरीके से घूमता है। मुझे बहुत ही डर लगा है यहाँ। फिर से ये क्या है, ये फिर से ये भी गोल गोल ही घूमता है। देखिएगा यहाँ का एक्कोलैंड का हर एक चीज सिर्फ गोल गोल ही घूमता है। और यहाँ आकर गोल गोल घूमते घूमते मेरा सर पूरा घूम चुका है। देखिए गाइस ये किस तरह से घूमता है, देखिए। मैं हूँ अभी ट्रेन पर, ट्रेन से एक्कोलैंड का व्यू बहुत ही अच्छा दिखता है। Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. ये है एक्कोलैंड का स्विमिंग पूल और मैं अभी स्विमिंग कर रही हूँ। Just focus on yourself first. चुकी है और मैं अभी जाऊंगी घूमने, तो जाते वक्त थोड़ी सी फिर से खेल लेती हूँ ये गोल गोल। आप लोग भी कभी दिन आइएगा जरूर, यहाँ बहुत अच्छा लगता है। यहाँ बहुत इंजॉय कर सकते हो आप लोग और खिलौना बहुत सारा है यहाँ पर, स्विमिंग पूल है, तो आप लोग आइएगा जरूर। आज का वीडियो यही एंड करती हूँ। एक्कोलैंड का वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।